जंगल से भटक के सड़क पर आ गया और ये हर व्यक्ति को खुश कर रहा है क्योंकि स्ट्रेस लगा रहा है अब आगे जाने की तरफ। ओहो फंस गया बेचारा है तो, और मदद गुहार लगा रहा है, हम लोग हेल्प करने आ गए हैं। अब देखते हैं निकल पा रहा है। निकल हेल्प किया था, ये इसी घर आ गया भाई। जानवर भी याद करते हैं।